पास है जी, इस गाड़ी के अंदर चेक इंजन लाइट आ रही है, आप चेक कर सकते हैं, ये चेक इंजन लाइट आ रही है। और जब मैंने इस गाड़ी को स्कैनर लगाया तो स्कैनर पे कोड आ रहा है सिलेंडर 2 का P0352, 2 नंबर सिलेंडर का कोड आ रहा है। तो 2 नंबर कोयल जो है ये काम नहीं कर रही। अभी हम इस गाड़ी की ये कोयल खोलेंगे, चेंज करेंगे और फिर देखेंगे मसला हल होगा। आए जी सर, ये 1 नंबर बेल्ट वाली साइड से 1 नंबर होगा, ये बेल्ट है। किसी भी गाड़ी का अगर आपने चेक करना है 1 नंबर पिस्टन, तो बेल्ट वाली साइड से जो 1 नंबर, ये 2 3 और ये 4, ये 2 नंबर कोयल है। इसको भी हम ये देखिए, आगे भी जुगाड़ लगाया किसी ने, इसको हम ये कोयल का ग्रिप उतारा और ये कोयल निकाली बाहर, ये कोयल चेंज करेंगे अभी। ये जी नई कोयल है और ये पुरानी कोयल है, ये नई कोयल लगाने लगे हैं जी, ये लगा दी कोयल। ये जी कोयल लग गई। अभी हम जो है जी गाड़ी को स्टार्ट करेंगे और फिर देखते हैं स्कैन करके ओके होती है। ये जी मैं गाड़ी को अभी स्कैन करता हूँ, क्लियर फॉल्ट कोड ओके ओके और ओके। अब तो अभी मैं गाड़ी को दोबारा स्टार्ट करता हूँ और देखिएगा गाड़ी की चेक इंजन लाइट जो है ये ख़त्म हो गई है और मीटर बिल्कुल क्लियर है। इसके अंदर एक ABS की लाइट बाकी है, वो नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा कि इस गाड़ी के अंदर क्या प्रॉब्लम है। अगर आपकी गाड़ी के अंदर ऐसा मसला है तो इस तरह अपनी गाड़ी के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं।